हेलो दोस्तों, रिफियर इलेक्ट्रॉनिक चैनल पर आप सभी लोग को फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों ये देखिए, मेरे पास एक होम थिएटर है टॉप विनर का। तो ये म्यूज़िक स्पीकर यहाँ पर डिस्प्ले है। तो यहाँ पर इसको हम पावर में डालेंगे और सब कुछ आता है, लेकिन आवाज़ नहीं आता है। चलो मैं पावर में, ये देखिए पावर में डाला, मैं इसको ऑन किया। अब ये देखिए इसमें डिस्प्ले में आ रहा है, लेकिन वॉल्यूम में काम नहीं कर रहा है। तो इसका क्या हुआ है मैं इस वीडियो में दिखाएंगे, उसका सॉल्व करेंगे। ये देखिए टावर पर भी नहीं आ रहा है। वीडियो आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अभी तक इस वीडियो पर लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि जब भी कोई नोटिफिकेशन। ऐसे ही इसको खोल के रखा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो इसको हम खोलते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर सर्किट पर आएगा तो एक छोटा सा सर्किट है। तो इसमें क्या है, 12 जो ट्रांसफार्मर यहाँ पर लगा हुआ है। तो ये तो वोल्टेज दे रहा है, 12 मिल रहा है मुझे, इसलिए तो डिस्प्ले में आ रहा है। तो इसका इसका 4 डायोड लगा हुआ है। तो 4 डायोड मेरा 20 रेक्टिफायर ऑलरेडी बना हुआ है। तो ये देखिए यहाँ पर सर्किट पर बना हुआ है। तो अभी 12 यह देखिए 12 लगा दिया। ये मेरा कैपेसिटर को जो साइड में जो माइनस है उसमें 0 लगा दिया हुआ है। तो इसमें मेरा 12 कनेक्शन है यहाँ पर सर्किट पर। तो क्यों नहीं आता है साउंड, तो इसके लिए देखिए यहाँ पर मेरा साउंड के लिए एक 20-30 ऐसी लगा हुआ है। तो देखिए दोस्तों, 2 कैपेसिटर लगा हुआ है यहाँ पर। कैपेसिटर किसके लिए लगा हुआ है? कैपेसिटर उसका काम है स्टॉक करके रखता है। ये में मेरा डीसी वोल्टेज स्टॉक रहता है। तो यह देखिए 4 डायोड लगा हुआ है। तो हो गया मेरा। यहाँ पर एक देखिए आईसी लगा हुआ है, यहाँ पर एक आईसी लगा हुआ है। और ये जो मेरा 20-30 आईसी है जो मेरा साउंड देता है, वॉल्यूम स्पीकर के लिए लगा हुआ है। तो यह देखिए, तो ये मेरा स्पीकर लगा हुआ है। और यह देखिए यहाँ मेरा डिस्प्ले जो डिस्प्ले है, और डिस्प्ले के लिए 5 वोल्ट यहाँ से मिलता है। तो यहाँ से मेरा 5 वोल्ट मिलता है डिस्प्ले में। तो मैं इसमें लाइव जब कुछ चेक करके दिखाऊंगा, 5 वोल्ट बराबर मिल रहा है। तो यहाँ से मेरा 5 वोल्ट डिस्प्ले में जाता है। यहाँ पर प्लस लगा हुआ है जो 5 वोल्ट का। और यह देखिए यहाँ पर मेरा जो स्पीकर का केबल है, 2 केबल प्लस माइनस, यानी कि यहाँ पर एक आईसी में लगा हुआ है प्लस और इसमें एक माइनस दे दिया। तो ये जो है देखिए, ये इधर से जाके माइनस मेरा ये स्पीकर का जो माइनस यहाँ पर लगा हुआ है। और ये जो मेरा है इसमें आईसी में लगा हुआ है प्लस जो वोल्टेज। अभी वोल्टेज कंट्रोल के लिए ये देखिए यहाँ पर ये जो 20-30 आईसी से आया हुआ है, यहाँ पर एक केबल यहाँ पर टूटा हुआ है। तो मैं इसको लगाऊंगा। तो लगाने के बाद देखते हैं क्या होते। चलिए लगाते हैं। दोस्तों देखिए यहाँ पर मेरा जो डिस्प्ले का 5 वोल्टेज मिलना चाहिए था वो मिलता है, नहीं मिलता है, चेक करते लाइव दिखाते। तो इसमें जो माइनस का है वो मैं माइनस लगाऊंगा और इस पर मैं प्लस लगाऊंगा मल्टीमीटर का। तो मल्टीमीटर इसी तरह सेट करने का, ये मेरा सेट कर दिया। और 20 डीसी में मैं डाल दिया, डीसी वोल्टेज 20 में वहाँ पर डाल दिया। अभी चेक करते हैं। देखिए मैं ये जो निगेटिव उसमें रखते हैं, इसमें हमारा निगेटिव है और ये यहाँ पर लगते हैं 5 वोल्ट दिखा रहा है। फिर एक बार देखते हैं 5 वोल्ट दिखा रहा है। तो मेरा डिस्प्ले में फॉरवर्ड सही मिल रहा है, 5 वोल्ट मिल रहा है। तो डिस्प्ले यहाँ पर एक केबल खुला हुआ है, उसको लगाते हैं। देखिए आ गया।
तो मैं इसको लगा दिया। अब देखते हैं साउंड आता है नहीं आता है। तो मेरा ये जो केबल उसको खुला हुआ था, लूट किया था, इसके लिए वॉल्यूम में नहीं आ रहा था, तो मैं ये लगा दिया, मेरा वॉल्यूम सही हो गया। तो इसी तरह आप भी कर सकते हैं। यही प्रॉब्लम था, वॉल्यूम नहीं आ रहा था, तो अभी आ गया। वीडियो देखे अच्छा लगा तो एक लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखिए, ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँगा सबसे पहले तुरंत आपको मिले।